नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हमारे पास एक गाड़ी अलाइनमेंट के लिए आई हुई है। उसकी बैलेंस राड का जो सरिया होता है 2x2 का, इसमें टेपर काट के और इसको टेकिंग कर दिया गया है। और इसमें देखो गहराई कितनी है, ये गहराई में भी वेल्डिंग की जाएगी। और ये चारों तरफ से ऐसे ही टेपर दिया गया है। तो ये अभी वेल्डिंग हो रही है और ये वेल्डिंग करते हुए आप वेल्डर को देख सकते हो। और ये वेल्डिंग होने के बाद में ये कंप्लीट होके आप देख रहे हो कितनी मजबूताई से इसको वेल्डिंग कर दिया गया है। और अब ये बैलेंस राड लगाई जा रही है। हमारा काम, हमारी मेहनत अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए। जय श्री राम, जय माता।